नमस्ते दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल वेरीफाई नॉलेज में फिर से एक बार स्वागत है। मैं शिप्रा आज आपके लिए फिर से 5 छोटी सी जानकारी लेकर आई हूँ। पहला, दोस्तों क्या आप जानते हैं हमारे भारत को सोने की चिड़िया क्यों कहा जाता था? तो आज बताती हूँ। 17वीं शताब्दी में जब अंग्रेज भारत में नहीं आए थे, मतलब जब अंग्रेजों ने भारत पर शासन नहीं किया था, तब भारत विश्व का सबसे धनी देश था। उसके बाद ब्रिटिश ने हमला कर दिया और हमारे सोने की चिड़िया को लूट लिए। दूसरा, मैरी क्यूरी विश्व की प्रथम महिला वैज्ञानिक है जिन्होंने फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों फील्ड में ही नोबेल प्राइज जीता है। इनका जन्म 7 नवंबर 1867 पोलैंड के वारसा में हुआ था। इन्होंने रेडियम और पोलोनियम की खोज की और 4 जुलाई 1934 को फ्रांस के पैसी में इनका निधन हो गया। तीसरा, बियर ग्रिल्स को कौन नहीं जानता। डिस्कवरी चैनल में मैन वर्सेस वाइल्ड शो होस्ट करते हैं। मेरा तो ये फेवरेट शो है, पर आपको ये नहीं पता जब वे 21 साल के थे तो वे 16,000 के फीट से पैराशूट के फट जाने से नीचे गिर गए और उनकी पीठ टूट गई थी और डॉक्टर ने कहा कि वो कभी चल नहीं पाएंगे। पर दोस्तों, उसके 2 साल बाद ही वो ठीक होने के बाद माउंट एवरेस्ट पर चढ़ गए। चौथा, क्या आप जोहान एलियास को जानते हैं? अगर नहीं तो इनके बारे में एक खास खबर है जो कि हमें मन से शांति देगी। मार्च 2006 में श्री एलियास ने ब्राजील में एक लकड़ी काटने वाली कंपनी से 4 लाख एकड़ अमेज़न रेन फॉरेस्ट खरीदा। जमीन की कीमत 8 मिलियन पाउंड स्टार्लिंग अर्थात 14 मिलियन US डॉलर होने का अनुमान है। इसका भूखंड मदिरा नदी के उत्तर और रियो डी जनेरियो के उत्तर पश्चिम में 1600 मील लगभग 2590 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। उन्होंने कहा, अमेज़न दुनिया का फेफड़ा है और वैज्ञानिकों को अनदेखे प्रजातियों का पता लगाने और उनकी खोज करने के लिए अपनी भूमि का उपयोग करने देंगे। है ना बहुत खुशी की बात। पांचवा, मिलिए विलिस कैरियर जो कि हमारे गर्मी के दिनों को आराम से रहने लायक बनाया है। मतलब आधुनिक एयर कंडीशनर का निर्माण इन्होंने किया। 17 जुलाई 1902 को विलिस हैविलैंड कैरियर ने पहला आधुनिक एयर कंडीशनर सिस्टम तैयार किया, जिसने एक ऐसा उद्योग शुरू किया जो हमारे जीने के, काम करने के और खेलने के तरीके में मौलिक रूप से सुधार लाए। इनका जन्म 26 नवंबर 1876 में न्यूयॉर्क के अंगोला में हुआ था। तो दोस्तों, आज की दी हुई जानकारी आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अभी तक जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज वो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक यू।